आज का टॉपिक है निमोनिया के क्या लक्षण होते हैं। इसमें आपको सिर में दर्द हो सकता है, गर्दन में दर्द हो सकता है, कान में दर्द हो सकता है, छींकें आ सकती है, नाक बंद भी लग सकती है, खारिश भी हो सकती है, छाती में भारीपन भी हो सकता है, बुखार भी आ सकता है जो लो ग्रेड भी हो सकता है और हाई ग्रेड भी हो सकता है, सांस भी फूल सकता है आपका, जो खांसी है वो बलगम के साथ भी हो सकती है और सूखी खांसी भी हो सकती है। इसमें मरीज कभी कभार बोलता है कि मुझे भूख भी नहीं लग रही है, और सबसे जरूरी चीज वो कंफ्यूजन वाली स्टेट में भी हो सकता है जिसमें उसे पता नहीं चलता वो क्या कर रहा है। ये सारे लक्षण थे निमोनिया के, और अगले टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि निमोनिया से कैसे बचा जा सकता है। थैंक यू।